यहाँ से जो दीरे मोहम्मदी का काम हो रहा है हजारों आस्थानों को वो काम नसीब नहीं हुआ ये हमें फखर करना चाहिए कि अल्लाह की बारगाह से ये दर्जा ये रुतबा इस दरबार शरीफ को मिला है तो जैसे कि कहा जाता है कि दरबार आलिया हजारों आस्थानों का कफार अदा कर रहा है हजारों आस्थानों का हजारों पीरों का कफारा ये दरबार अदा कर रहा है ये कोई मस्तों मलंगों का डेरा नहीं है ये क्या है ये शहनशाह का दरबार है बनियों के शहनशाह सरताजुलिया शेख उमल सैदादा शाह शहनशाह लेकिन हजूर मलंगी बाबा औ की शान को समझना वो हमारे बस की बात नहीं है हजूर मलंगी बाबा शहनशाह को समझने के लिए कम से कम शेख अब्दुल वाला चाहिए, काजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी वाला जहन चाहिए बाबा फरीदुद्दीन जिनके शक्कर से होती वाला दिल चाहिए हम तो दुनियादार लोग हैं नफस रस्ते हैं हम तो अपने चक्रों में पड़े रहते हैं क्या लेने आते हैं क्या लेने आते हैं मुर्शिद के दर पर दुनिया दुनिया और बस दुनिया बच्चे बीवी दुकान मेरा मकान मेरा किला मेरा मुरबा मेरा ट्रैक्टर मेरा वीजा बीमारी लग गई हो जाए ये सब कुछ देने पर हजूर मलंगी बाबा का नहीं कोई जैसे मेरी सरकार है ऐसा नहीं कोई ये अकीदत नहीं।, ये अकीदत नहीं ये अकीदत नहीं ये हकीकत है क्यों? जनूब हजारों औलिया मैंने देखे हजारों पीर मैंने देखे आस्था देखे मेरी पचास साल की जिंदगी इसी रिसर्च में गुजरी है हम इलो अदब के दुनिया के लोग हैं अखबारी दुनिया के लोग प्रेस मीडिया के लोग इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लोग तहकीक की दुनिया के लोग लाइब्रेरियों में रहने वाले लोग मैं अपनी बात कर रहा हूँ क्योंकि ये उर्स जो है ये चालीसवा उर्स है कौन सा हजूर मलंगी बाबा ऊलिया को कितना अरसा हो गया दुनिया से मिसाल फरमाए हुए चालीस साल और मुझे कितना अर्सा हो गया दुनिया में तशरीफ लाए हुए पचास साल चालीस और पचास का फिकर मुबारक में दो हजार तेईस दोबारा कभी नहीं होगी क्या ये पचासवी सालगिरह है ना ये लिखा हुआ है गोल्डन जुबली तकरीब कल सुबह ग्यारह बजे होगी किसकी है मेरी पचास साल मुकम्मल हो गए तो हजूर मलंगी बाबा का उर्स कौन सा है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कौन सी पुश्त है हजूर मलंगी बाबा की चालीस वास्तव से हजूर मलंगी बाबा सरकार तक ये शजरा मुबारक ये जो आपको दिखा रहे हैं ये पहुंचता है ये शजरा चालीस वास्तव से हजूर मलंगी बाबा सरकार तक रसूल पाक से पहुंचता है तो ये चालीस का फिगर तो मेरी सालगिरह जो है वो कौन सी है पचास इन पचास सालों में ये चालीस उर्स मैंने अपने हाथ से करवाए हुए हैं कितने मैं अपनी आंखों से आज चालीसवा उर्स देख रहा हूं पहले उर्स से लेकर चालीसवें उर्स तक चालीस साल का पूरा रिकॉर्ड एक एक बार मेरे दिमाग में हिफत है उर्स की तैयारियों से लेकर उन्नीस से लेकर और आज 2023 तक पूरे 40 साल तो बातें बेशुमार हैं वक्त कम है कमाल भी बैठे हुए हैं 12 साल मेरे हजूर मलंगी बाबा सरकार की गोद में गुजरे ये कौन बैठे हुए हैं हजूर मलंगी बाबा और शहन शाह नूर नूर इस दाढ़ी के साथ मैं खेला करता था इस दाढ़ी के साथ मैं खेला करता था ये दाढ़ी मेरे मुंह के ऊपर फेरा करते थे बारह साल का अरसा है मैंने दुनिया में आंखें खोली तो ये चेहरा ही देखा और फिर क्या देखा चारों तरफ बॉस कुतब अबदार कलंदर ही देखे पंद्रह बीस मर्द पंद्रह बीस औरतें चौबीस घंटे खिदमत में मसरूफ अमन है आ रहे हैं सौ जा रहे हैं मेहमानों को खिलाई जा रहे हैं ना खिलाने वाले थक रहे हैं ना खाने वाले थक रहे हैं ये पचास साल का तजर्बा मैं अपना बता हूँ बातें इन शह होगी तीन दिन तीन रातें बहुत सी करनी है आपसे अहम बातें अल्लाह रसूल की बातें तो पचास साल के हजारों तजर्बात हैं हम वो देना चाहते हैं तो पता नहीं कोई लेना चाहता है कि नहीं एक हाथ खड़ा हुआ है बाबा सजाद चिश्तीलंदर का माशा नाराय तकबीर हैदरी नारायण नारायदरी नारायण सफलता बेन याद हयाद कल्दर सखी सा बेन याद हयाद कलंदर तुम बाबा चिश्ती निज़ामी मलंगी दरबार आलिया मलंगिया गुलामा ने मलंगिया मलंगी बाबा और उकाड़े वाली सरकार उकाड़े वाली सरकार अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी फाजा कुतुब फरीद माशाल्लाह जज्बा बेदार है मैं कह रहा था कि ये अकीदत नहीं है कि अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई और जैसे मेरी सरकार है ऐसा है ही नहीं कोई ये हकीकत है रिसर्च की दुनिया से हजूर मलंगी बाबा सरकार की सवान दुनिया में एक लिखी गई है उसका नाम क्या है हजूर मलंगी बाबा सरकार पर जो रिसर्च वर्क हुआ है उसका नाम है मुहम्मद याद रखिएगा हजूर मलंगी बाबा की किताब का नाम उसका ऑथर कौन है उसका राइटर कौन है उसका मुसन्फ कौन है ये देश का पचास साल आपने सुबह करना है वो गोल्डन जुबली हजूर मलंगी बाबा सरकार को मुझसे ज्यादा दुनिया में कोई नहीं जानता मलंगी बाबा हजूर को अगर जानना है तो मुझसे तरबियत लो आपने सिर्फ मलंगी बाबा का नाम सुना हुआ है मलंगी बाबा हजूर के अभी आपको हकीकत की अलफ का भी नहीं पता था सिर्फ इतना पता है कि उकाड़ा मोहल्ला अली कुशुरा कोठी में एक दरबार है या नंगल होता है डोल बचती है बात खत्म नहीं इसके दर पर हजारों हकीकतें छुपी हुई हैं लेकिन अरे फर गुलाम फरीद रहमत फरमाते हैं नफ्स पलीत पलीत चकीता हमारी तो मत मारी हुई है नफ्स ने शैतान ने ख्वाहिशात ने ख्वाहिशा की हिस्सो हवस ने माल दौलत की तलब ने पागल कर दिया तबाह कर दिया हत्ता यहां तक कि तुम्हारे जनाजे निकल जाते हैं तुम्हें ही नहीं आती तुम्हारे कोल हो जाते हैं सातें हो जाते हैं में हो जाते हैं लेकिन अल्लाह वाले कहते हैं आओ हम फकीरों से दोस्ती कर लो गुर सिखा देंगे शहनशाही की, के गुर सिखा देंगे बादशाही के क्या है ये खिदमत है, ये क्या है ये तबलीग दीन है ये नबियों का मिशन है नबियों पैगम्बरों ने क्या किया एक लाख चौबीस हजार पैगम्बर आसमानों से आए क्या करके गए तबलीग करके गए या तहरीर थी या तकरीर जुबान से बोलते रहे या लिखाई में आ गया तो रहे जरूर अंजीर बुखारी बने माजा ये सब कुछ क्या है ये तबलीग के अंदाज है तो हमने ये देखना है कि ये हमारा जो इश्क है ना ये तबले का मोहताज नहीं होना चाहिए इतना मैं कि जब साथ जो है वो सा बजे बाजे का और तबला खड़के तो हमारा इश्क जाग उठता है नहीं ये कमजोर इश्क है ये इश्क है ही नहीं ये पता नहीं क्या है होगा कोई इश्क का थोड़ा सा नजरा मगर ये जो साहबाक राम थे उनकी तरीके पड़ी है कभी ये रसूल पाक के पास ढोलकियों वाले बैठे होते थे जब वो बजाते थे, थे तो इश्क बेदार होता था वो तो अपने गले कटा लेते थे साहबा ने गर्दने अपनी कटवा दी फिदा का अभी अल्लाह हमारे माँ बाप आप पे कुर्बान है अल्लाह के रसूल क्या चक्कर था बचाने वाले बैठे हुए थे नहीं इस बात को समझना है कि इश्क जो है ये अल इश्क नारोहरी को, को माँ सिवा इश्क एक आग है जो हर चीज को जला देती है माँ अल्लाह की ये करोड़ों रुपए का लिटरेचर माशरे में जो है बांटा गया माशरे में फेंका गया कितने का लाखों का नहीं क्या करोड़ों का लिटरेचर किताबें रिसाले मैगजीन लाइब्रेरियां यूनिवर्सिटियां दीनी मदारस पाकिस्तान के बड़े बड़े सफारत इदारे हर जगह तक ये पैगाम पहुंचाया गया मकसद इसका क्या था मकसद था बेदारी ये को बेदार करना, था के अमल करना के, के, तो के फरमान पर अमल करवाया इस आस्था ने दुनिया को कहा कि आओ वो मलंगी बाबा तो फरमा रहे हैं कि हम तो मायर बा है कोई साहर ही नहीं, नहीं। कोई ही नहीं राह दिखलाए राह को मंजिल ही नहीं रसूल, रसूल, रसूल ने अल्लाह के रसूल इतनी बड़ी शख्सियत इतने बड़े मोल में क्या कह हैं इंसानों को, को कुत्ते का हाँ मोहम्मद मुस्तफा ने वजह क्या हुई वजह यह है कि इनके अंदर जो खसलतें हैं इनके अंदर जो आदतें हैं वो कुत्तों वाली है, है लालच तमा है यहां जितने लोग आए इनका टोटल लगा के देखो तो ये करोड़ों नहीं अरबोपति लोग हैं ये मेरा रिसर्च वर्क है क्या ये इनकलाबी उर्स है ये 40वां सालाना उर्स आपको सारी जिंदगी याद रहेगा बात का भी मैं आगाज कर रहा हूं तीन दिन तीन पड़ी पढ़ी बाकी इन करेंगे लेकिन इसको हमने फैसला कौन से बनाना है जिंदगी मुबारक को इस वक्त देखने वाले जानने वाले कुछ चंद लोग ही रह गए होंगे और रह खाना में से मैं हूं या जियाउल हक है हम दोनों के अलावा कुछ पुराने लोग हैं नदीम भाई अतीक भाई पुराने लोग खरीफा रियाज साहब बाकी तो हजारों पौध पौधे ना इनको तो पता ही नहीं है तो इस सिलसिले की तारीख सौ साल पर मुहित है क्या सौ साल का तारीख है कराची से लेकर पिशावर तक बांग्लादेश से लेकर इंडिया तक यह सिलसिला फैला हुआ है यूरोप अमेरिका मुत्या अरब महाराज तक मकसद क्या है अल्लाह की मखलूक की खिदमत करना तो मैं बात ये कर रहा था कि बाबा से हम क्या मानते हैं मकान मिल जाए दुकान मिल जाए ये मिल जाए वो मिल जाए ये सारा कुछ मिलता है और मिल मिलता है तो हम यहाँ आते हैं ना मिलता हो तो यहाँ आए ही ना यहाँ लोग क्यों आते हैं इतनी सख्त सर्दी घरों को छोड़कर हजारों मीलों का सफर करके लाखों रुपया खर्च करके क्यों पहुंचते हैं इसलिए पहुंचते हैं कि यहाँ से जो कुछ चाहते हैं वो यहाँ से पाते हैं हजूर मलंगी बाबा सरकार की बारगाह वो है इसको अल्लाह ने फरमाया है कि मैं कायनात की किसी चीज में नहीं समा सकता मगर यहाँ समा जाता हूँ मैं मंदा मोमिन के कल में समा जाता हूँ ग्लोबल मोमिन यहाँ अल्लाह मौजूद है अल्लाह सब आने वालों को देख रहा है इन अला कुल्ले शाइन कदीर अल्लाह को पता है आलमोल गैर कि अब तुम्हारे दिलों में क्या है तुम क्या क्या मांगने आए हो और अल्लाह देता है अच्छा लेकिन क्या यहां से अगर आप अल्लाह मांगेंगे तो अल्लाह नहीं मिलेगा मगर ये तलब है ही नहीं मसला क्या है अल्लाह रसूल के साथ हमारा कोई लेना देना नहीं तलफ बातें मादरत के साथ सच्ची बातें करने को अब दिल करता है बहुत हो चुकी बातें रस्मी अब हकीकी बातें भी करनी है जो अल्लाह का तालिब है जो चाहता है कि मैंने जिंदगी बदलनी है हाथ खड़ा करें अरे हाथ खड़े हैं अल्लाह तब को कामयाबियाँ ता फरमाए तब्दील फरमाए वादा करें कि आज के बाद पांच वक़्त की नमाज पढ़ेंगे माशा तो बस शुरू करते हैं यही इस तरह का मिशन है यही इस दरगाह का पैगाम है कि कोई भी आपके ऊपर उंगली ना उठा सके आपकी कोई हरकत कोई आदत शरीय मोहम्मदी से नहीं टकरानी चाहिए आपको देखे तो देखने वाला कहे कि ये इतना बड़ा तरफ रसूल इसके का है अल्लाह सबको अमल की तोफीकता